एक गांव में रामू नाम का एक साधारण किसान रहता था। वह बहुत मेहनती और ईमानदार था, लेकिन उसकी जिंदगी में कई कठिनाइयां थीं। उसकी फसल अक्सर खराब हो जाती और उसे पैसे की तंगी रहती थी। फिर भी वह कभी हार नहीं मानता था। एक दिन रामू को जंगल से लौटते समय एक घायल पक्षी मिला। उसने उस पक्षी को अपने घर लाया, उसकी सेवा की और उसे स्वस्थ किया। जब पक्षी ठीक हो गया तो उसने रामू को धन्यवाद कहा और उड़कर चला गया। रामू ने इस बात को साधारण समझा और अपने काम में लग गया। कुछ दिनों बाद वह पक्षी फिर से रामू के पास आया और उसे एक चमकता हुआ बीज दिया। उसने कहा, इस बीज को अपने खेत में बो दो, ये तुम्हारी सारी परेशानियां दूर कर देगा। रामू ने बीज को खेत में बो दिया। कुछ ही समय में उस बीज से एक विशाल वृक्ष उगाया, जिस पर सोने के फल लगते थे। रामू की सारी परेशानियां दूर हो गईं। वह न केवल अमीर बन गया, बल्कि उसने गांव के सभी लोगों की मदद भी की। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि जब हम दूसरों की निस्वार्थ भाव से मदद करते हैं, तो हमें जीवन में उसका फल अवश्य मिलता है। तो बच्चों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।